सलमान Salman खान ने Khan अपनी बोन curing मैरो NATURA. डोनेट करके एक बच्चे की जान बचाई। ये बात तो आपने सुनी ही होगी, लेकिन पूरा मामला क्या है आज आपको बताते हैं। 2010 में भाईजान एक इवेंट होस्ट कर रहे थे। तभी एक विदेशी महिला ने उनसे कहा कि मेरी बेटी को बोन मैरो की सख्त जरूरत है। मैंने हर जगह कोशिश की, लेकिन कोई मदद करने को तैयार नहीं। प्लीज आप ऑडियंस से अपील करिए कि कोई मेरी बच्ची को बोन मैरो डोनेट कर दे। भाईजान ने बड़े आराम से उस महिला से कहा, आप चिंता मत करो, मैं देख लूंगा। फिर उन्होंने ऑडियंस से अपील की, लेकिन वहां से कोई भी आगे नहीं आया। इसके बाद सलमान ने अपने प्रोडक्शन हाउस के वर्कर्स, दोस्तों और फैंस से भी मदद मांगी, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। और वो सलमान ही क्या, जो अपनी बात से पीछे हट जाएं। आखिरकार उन्होंने खुद की बोन मैरो उस बच्ची को डोनेट कर दी। कमाल की बात यह है कि 140 करोड़ की आबादी वाले देश में सलमान पहले शख्स बने जिन्होंने अपनी बोन मैरो डोनेट की, और इसे इतना सीक्रेट रखा कि इसका खुलासा 2022 में तब हुआ जब भारत के बोन मैरो डोनर्स की लिस्ट सामने आई। Sonali Bignewsworld-i4r recalls Salman Khan making 2 trips to New York during her cancer treatment. It showed how caring he is.